आराम से, आराम से, आराम से। अरे अबे भाई ये सालो ये देखो क्या कि कर ये दिया? अब क्या तो कर तुम्हारे दिया, घर में सब फोड़ छोड़ेगा के नहीं। बर्बाद कर दिया। अबे फुल्लू तेरे साथ ये काम करने ईंट में मुझे लगा बहुत रहा है मजा तो आता है। दीवार अरे बना मालिक रहा मैं है इसका। कारीगर ही इतना ये अच्छा देखो हूँ। कहाँ अबे से साली ईटा ये उठा क्या के कर दे रहा रहा है है भाई? भाई, ये यहाँ से सब ईंट तोड़ लाने के दिया किसने दीवार बोला? को। सारा काम खराब कर सब दिया। बर्बाद कर दिया हाँ, इसको, और पीछे, मालिक और पीछे, मारे और यार। पीछे, और अरे भाई रुक पीछे रुक रुक, मत सो ले बे जाओ, साले दीवार है। पूरी दीवार गिरा देखो दी दीवार तूने। टूट एक गया। काम ढंग से नहीं होता। देखो इस बार कोई गलती अरे नहीं भाई होगी। ये अबे फिर हरामखोरो, रिंग पकड़ो को पकड़ो कहाँ पकड़ो। देखो अब नदी तो में फेंक पक्का दिया मालिक रिंग। नौकरी से निकाल देगा। काम हो गया बेटा, मालिक नीचे आ जा। इसको मारो भाई। अरे भाई ये क्या कर रहा है, सीढ़ी से उतर रहा है, पीछे आदमी है, देखते उतरो भाई। उसका हाथ से चढ़ गया। अरे हरामखोर, बेचारा मेरी हाथ से उंगलियों का चढ़ तो गया भरता देखो। बन गया। अरे ये क्या चलो दे रे रहा पापा, है। तुम तो फालतू में टेंशन ले रहे हो। अरे वो भी खुश हो रहा है।